इफ योर नेबर स्नीजेस एंड यू कैच अ कोल्ड, यू माइट बी लिविंग इन यूरोप। तो बात ऐसी है कि 19वीं सदी में फ्रांस राजनीति और संस्कृति का बड़ा केंद्र था। जब भी फ्रांस में कुछ बड़ा होता, उसका असर पूरे यूरोप पर पड़ता। इसीलिए यह कहावत बनी, जैसे फ्रेंच क्रांति ने पूरे यूरोप में राजनैतिक बदलाव ला दिए, और नहीं तो नेपोलियन की आर्मी की धूम मचाने वाली मुहिमें देख लो। आज भी जब फ्रांस में कुछ होता है तो बाकी यूरोप ध्यान देता है। अब से जब भी ये कहावत सुनो, समझ जाना कि फ्रांस का छींकना सिर्फ एक मामूली छींक नहीं होती है। ना मजेदार?